सर्दियों के मौसम में कफ यानी कि खांसी आने की समस्या काफ़ी परेशान करती है और खांसी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि रात को आपको चैन से सोने नहीं देती है। और कॉम्प्लिकेशंस को ठीक करने के लिए आप काफ़ी दवाइयाँ भी लेते हैं, फिर भी आपकी खांसी की समस्या रिकवर नहीं होती है। होम्योपैथी में एक ऐसी रामबाण दवा के बारे में बताने जा रहा हूँ जो आपके कफिंग यानी कि खांसी की समस्या को सिर्फ और सिर्फ 3 दिन के भीतर ही पूरी तरीके से रिकवर कर देगी। वह दवाई है हिपर सल्व 30 पोटेंसी में। यदि आप हिपर सल्व दवाई को 30 पोटेंसी में 2 ड्रॉप सुबह 2 ड्रॉप शाम को कंटिन्यू 3 दिनों तक लेते हैं तो यह दवाई आपके खांसी की समस्या को पूरी तरीके से साफ कर देगी। यह दवाई काफ़ी असरकारक है।